दोस्तों, जापान आए दिन कुछ न कुछ नए आविष्कार करते रहता है। अब जापान ने एक ऐसी बस सर्विस शुरू की है जो सड़कों के साथ साथ रेलवे ट्रैक पर भी चल सकती है। जापान ने इसे डुअल मोड व्हीकल यानी DMV नाम दिया है। एक DMV में 21 यात्री बैठ सकते हैं। रेलवे ट्रैक पर DMV की स्पीड 60 किलोमीटर प्रति घंटा है, जबकि सड़कों पर स्पीड 100 किलोमीटर प्रति घंटा है। इसे सड़क पर चलती बस से रेलवे पटरी पर चलने के लिए तैयार होने में मात्र 15 सेकेंड लगता है। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को जानने के लिए अपना चैनल हैक गुरु को जरूर सब्सक्राइब करें।